ਉਂਗਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਦੀ ਤਰਫ ਜ਼ੋਰ ਲਾਣਾ ਤੇ ਮਸ਼ੀਨ ਅੱਗੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਆ ਲਾਕ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਟੈਸਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਛੇੜਨਾ ਤੇ ਲਾਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਖੁੱਲ ਜਾਣਾ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਚੁੱਕਣਾ ਤੇ ਨਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਆਣਾ। ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਆਈ ਆ। बैटरी ਇਹਦੀ लैदा हो गई है। ठीक है, जिवें मैं गांह करना तो मशीन चल पैनी है। हलो जी, मशीन ने झटका मारिया, मशीन चल पई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। की हाल है जनाब? उम्मीद है कि तुसीं बिल्कुल ठीक ठाक होने हो और अलहमदुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हाँ। मेरा नाम नोमी तो तुसीं वेख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल नोमी इलैक्ट्रिक स्टोर। तो अज एक नवी वीडियो दे नाल तुहाडी खिदमत च हाज़र हाँ। तो इस वीडियो च असीं गलबात करने वाले हाँ शेविंग मशीन के बारे। यह सारा जी शेविंग मशीन सामने तुहानूं नज़र आन रही है, इनू चार्जिंग लाने के बावजूद भी यह जी है ना ये पूरा काम नहीं करन दी। ये काम क्यों नहीं करन दी, यह सारी तफसीर इस वीडियो में तुहाडे नाल शेयर करांगे। यह सारे यह जी सामने तुहानूं शेविंग मशीन नज़र आउण रही है, इनू जिन्नी देर मर्जी चार्जिंग लाई रखो, इहदी जी अंदरों बैटरी है, बैटरी डेड हो गई है, जिहदी वजह तो ये बैकअप नहीं दे रही। ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੈੱਲ ਨੇ, ਸੈੱਲ ਅਸੀਂ ਚੇਂਜ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਐਂਡ ਤੱਕ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੇ ਅਗਰ ਸ਼ੇਵਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ ਤੁਹਾਡੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਰਹੀ ਚਾਰजिंग ਲਾਉਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਬੈਟਰੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਬੈਟਰੀ ਚੇਂਜ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬੈਟਰੀ ਬਦਲਣੀ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ੇਵਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ ਦਾ ਹੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਮਸ਼ੀਨ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਇਹ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਨਵੀਂ ਬੈਟਰੀ ਹੈ, ਬੈਟਰੀ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਬੈਟਰੀ ਚੇਂਜ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈ, ਮਸ਼ੀਨ ਖੋਲਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਕੰਘੀ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, यह कंघी अगू ला लैनी है आसानी के नाल ही, यह हाथ नाल ही लग जाती है। ठीक है जी, कंघी इसकी लैदा हो गई है। उसके तो बाद यह वाला जोड़ा ये पिछे एक पेच लगा है, पेच खोलना है तो मशीन बाहर आ जानी है। यह सरकार से पेच का खोलिया, यह पिछों यह वाली जी चीज़ है यह बाहर आ गई है। ठीक है, उसके तो बाद मशीन हजे बाहर नहीं आनी क्योंकि यह वाली जी ये उपर नाब लगी, नाब भी ला लैनी है। हेलो जी, मशीन इस टाइम बिल्कुल आज़ाद हो गई है। हर चीज़ ये उपरों खोल के यह वाली जी चीज़ है उंगली के नाल इहनूं तुसीं अगे की तरफ जोर लाना तो मशीन अगों बाहर आ जानी है। जिवें ही मैं हल्का जिहा पिछे दबाया मशीन बाहर आ गई है। ठीक है जी, उसके तो बाद यह वाली उपर जी इहदी पत्तरी है, पत्तरी लाकां दे नाल पत्तरी लगी हुंदी है। ठीक है सर, यह वाले सामने जोड़े ये लाक नज़र आन डे ने, तुहानूं चेक करा देना। एक लाक सारी दा ऐ वे, दूसरा लाक ऐ वे। आ लाक नूं तुसीं टैस्टर दे नाल हल्का जिहा छेड़ना तो लाक जिहड़ा ना खुल जाना। दूसरी साइड तो भी सेम लाक है, उन्होंने भी इंज ही खोल लेना। ठीक है जी, लाक जिवें ही खुले ना आ जिहड़ी पत्तरी है, पत्तरी लैदा हो गई है। सर पत्तरी लैदा हो गई है। यह वाली सामने इहदे विच बैटरी लगी है। उसके तो बाद यह जी मोटर है, मोटर भी कढ़ लैनी है, यह बैटरी भी कढ़ लैनी है। थोड़ा जिहा चुकना तो ना बाहर निकल आना, बाहर निकल आई है। उसके तो बाद यह जी नाल बैटरी है, बैटरी भी बाहर आ जानी है। ठीक है जी, बैटरी भी बाहर आ गई है। आ लो जी, हर चीज़ इसकी खुल गई है। यह वाली सर इसकी बैटरी है जी कि खराब हो गई है, हुण असीं बदलना। ये उपरों यह जी डबल टेप लगी है, यह भी असीं ला लईए, दोबारा फिर बैटरी के उपर ही लानी है। सर यह वाली जी ये बैटरी लगी, ये पत्तरियां लगियां ने, लेकिन जी असी नवीं दी बैटरी चेंज कर लगे वो पत्तरियां नहीं लगियां। ये काविया दे नाल असी पत्तरियां ला लैनियां ने। यह सर जी अगे मोटर लगी है, मोटर नूं तुसीं लैदा कर लेना काविया दे नाल। ठीक है, यह वाली जी मोटर तो लैदा हो गई है। उसके तो बाद हुण आए जी बैटरी रह गई है, बैटरी असीं लैदा कर लैनी है। जी यह वाली जी बैटरी है, बैटरी भी काविया दे नाल तुसीं गर्म करके तो इन्हूं लैदा कर लेना। ठीक है, काविया नाल पिछों इहदे टांके मैल्ट करने ने, जी बैटरी है ये अपने आप ही जी ना लैदा हो जानी है। बैटरी लैदा हो गई है। ठीक है जी, बैटरी इहदी लैदा हो गई है। ठीक है, बाद यह वाली जी किट के उपर बैटरी लगनी है। इस गल का तुसीं ध्यान च रखना है, नैगेटिव जी पॉजिटिव है इसका तुसीं ख्याल रखना है। इस तरीके नाल लानी है, आपस में जुड़ी है, यह अलग अलग है, इनू असीं आपस में जोड़ लेना। यह जी नवीं बैटरी जिवें यह जुड़ी है एवें जोड़ लेना। ये नाल पत्तरियां जड़ियां ने, पत्तरियां नहीं लगियां, पत्तरियां भी असीं ला लैनियां ने नवीं। जी बैटरी है, बैटरी नूं एक बार मैं आपस में कनैक्ट कर लेना।
बैटरी दे नाल पहले तुसी सोल्डर ला के तो फिर इहदे उपर तुसी एक पत्तरी रख देनी है। पत्तरी दे नाल फिर बैटरी जिहड़ी आपस च कॉमन हो जाएगी। बैटरी दे नाल सोल्डर असीं ला लिया, सोल्डर भर के लाना है ताकि जिहड़ा टांका है टांका मैल्ट ना होवे। सोल्डर भी जिहड़ा असीं इहदे ते काफ़ी ज़्यादा भरता। हुण अगली साइड वाल 2 पत्तरियां अगली साइड वाल लाणियां ने। पत्तरियां लाने तो पहले छोटी जी रिक्वेस्ट है, अगर तुसीं अज तक मेरे चैनल सबसक्राइब किया तो बड़ी मेहरबानी। अगर मेरे चैनल सबसक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल नोमी इलैक्ट्रिक स्टोर सबसक्राइब कर दिओ, नाल ही घंटी का बटन इन्हूं दबा दिओ ताकि मजीद मैं इस तरह की एक नवी वीडियो अपलोड करा तो उसका नोटिफिकेशन तेनों मिल जाए। आलो सरकार दोवां बैटरियां दे नाल पत्तरियां लग गई ने। मजीद एक बार असीं आख्या होर सोल्डर ला दईए। इस टाइम जी बैटरी बिल्कुल तैयार हो गई है। हुण सिर्फ इन्हूं मैं किट दे विच फिट करना, उसदे तो बाद सरकार यह बैटरी सराखां दे विच फिट कर देनी है। यह जिहड़ियां इहदियां पत्तरियां ने अगली साइड तो इन्होंने दोहरियां कर लेना इंज, ठीक है जी। दोहरियां करके इहदे उपर तुसीं सोल्डर पा देना। यह सर बैटरी जिहड़ी मुकम्मल फिट हो गई है। उसदे तो बाद सरकार यह जिहड़े सामने 2 सराख ने जिथों असीं मोटर दीयां तारां लाइयां सन, वापस फिर उस तरह ही असीं मोटर दीयां जिहड़ियां तारां ने इन्हां तारां ला देनियां ने। एक सराख जिहड़ा नैगेटिव ही ते एक सराख जिहड़ा ही वो पॉजिटिव ही। यह नैगेटिव ते पॉजिटिव जिहड़े ने ना ये तुसीं ध्यान नाल लाने ने। इन्हों भी सोल्डर तुसीं सही भर के लाना। सोल्डर भर के लाना, सोल्डर वाले कंजूसी नहीं करनी। हलो सरकार टांके वेख सकते हो कि काफ़ी मोटे हो गए हैं। टांके मोटे ही रखने ने, पतले टांके करोगे तो उतों हिल जाते होंगे ने टांके। ये सरकार काम रेडी हो गया साडा। एक बारी वैसे ही असीं ना इनू चला के चैक कर लेना फिट करन तो पहले ही। आया ये चलदी भी है कि सानू फिर पुट पटाइया करना पैना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यह वाला सारी दा सराह है, यह इहदा बटन है, ठीक है। इन्हें जिवें मैं गांह करना तो मशीन चल पैनी है। हलो जी मशीन ने झटका मारिया, मशीन चल पई है जिवें कि नज़र आती पई है। इत्थों असीं इन्हूं हुण बंद करांगे तो मशीन जिहड़ी है बंद हो जाएगी। हलो जी बंद करती, मशीन बंद हो गई। फिर एक बार चला के चैक कर लें। हलो जी बैटरी जिहड़ी है ये बड़ी आसानी दे नाल बदल करती है। हुण सारे नूं फिट बड़े ध्यान नाल करना, जिवें जिवें मैं तेनों दस्सी जाना उवें उवें तुसीं फिट करी जाना। आज तो मैं इंज करांगा ना उत्थों फिट हो जाए तेरी मोटर। नहीं नहीं ਇਹ सारी जिहड़ी दी बैटरी है पहले बैटरी वाली किट जिहड़ी है ना वो थल्ले रखनी है। थल्ले लाक बने ने, लाकां दे विच ही जिहड़ी है ना ये फिट होनी है, ठीक है जी। बड़ी आसानी दे नाल ही फिट हो गई है। उसदे तो बाद यह वाली जिहड़ी मोटर है मोटर भी अगे रख देनी है। मोटर भी फिट हो गई है तो ध्यान नाल फिट करनी है कि इहदी जिहड़ी कोई तार है ना तार ना टुट जाए। तार टुट जाए तो फिर काम खराब हो जाता। यह जिहड़ी बैटरी है बैटरी के उपर डबल टेप लगी है, यह भी तुसीं लाजमी रखनी है। बैटरी लेना बैक साइड तो 4 सराख ने, 2 जिहड़े उपर सराख ने इन्हां दे विच लाइटां आनियां ने, ते यह जिहड़े थल्ले 2 सराख ने इन्हां दे विच 2 किल्लियां आनियां ने। यह सराखां दे विच 2 लाइटां जाणगियां सर। उसदे तो बाद यह जिहड़े लाक ने लाकां नूं बराबर रख के इन्हूं तुसीं फिट करना। पत्तरी नूं माड़ा जिहा तुसीं थल्ले करना, इन्हें लाकां दे विच फिट हो जाना, ठीक है जी। इस टाइम बिल्कुल फिट हो गई है। एक बार फिर तुसीं एहतियातन इन्हूं चैक कर लेना चलदी नहीं चलदी, ठीक है जी। ठीक है जी बिल्कुल ओके वे। उसदे तो बाद सरकार इन्हूं तुसीं जिवें कढ़िया ही यह जिहड़ी बाडी है जिवें कढ़िया ही बाडी दे विच पाना। यह इहदी दरम्यान विच जिहड़ी झरी है, ठीक है। यह जिहड़ी इहदी बाडी है बाडी दे विच बिल्कुल दरम्यान विच आ एक लाइन नज़र आण रही है। यह झरी लाइन दे विच होनी चाहिए है, ठीक है जी। ये लो जी यह बिल्कुल सीधी उहदे विच जाण रही है। इन्हें अपनी जगह पर जाके अपने आप ही बह जाना, ठीक है जी। अपनी जगह पर बह गई। उसदे तो बाद यह जिहड़े 2 सराख ने 2 सराखां दे विच यह वालियां जिहड़ियां 2 पिनां ने 2 पिनां जाणगियां। इहदे तो बाद सर यह वाला जिहड़े दा पेच भी लगे होएगा पिछे। यह सर पिछों मुकम्मल फिट हो गई है। हुण यह उपर जिहड़ी दी नाब है नाब लगेगी, ठीक है। यह जिहड़ा सामने सराख तुहानूं इहदे विच नज़र आउण डिया यह किल्ली सराख दे विच जानी चाहिए है, ठीक है जी।
ਬਾਅਦ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕੰਘੀ ਇਹ ਕੰਘੀ ਅੱਗੇ ਲਾ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸ਼ੇਵਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮੁਕੰਮਲ ਰੈਡੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾਉਣਾ ਆਇਆ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਨ ਡਈ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਡਈ। ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਣ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਡਈ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਮਸ਼ੀਨ ਦੀ ਬੈਟਰੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਪਣੀ ਬੈਟਰੀ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਣੀ। ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕੀਮਤੀ ਰਾਏ ਕਮੈਂਟ ਥੱਲੇ ਜ਼ਰੂਰ ਲਿਖਿਓ। ਤੇ ਮਿਲਾਂਗੇ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।